सब्सक्राइब कीजिए श्यामा टिप्स चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए ताकि आप लोगों को मिल सके हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ खर्राटे क्यों आते हैं, इसके कारण और इसके उपचार क्या हैं। अगर आपका पार्टनर खर्राटे लेता है तो समझिए आपकी रातों की नींद तो उड़ ही जाएगी। कई लोग खर्राटों को छोटी सी समस्या समझकर उस पर ध्यान नहीं देते, जबकि यह एक गंभीर समस्या है। खर्राटे लेना आदत नहीं बल्कि एक बीमारी है जिसका इलाज करना बहुत जरूरी है, नहीं तो यह आपके पार्टनर को परेशान कर देगा और आपके हृदय और मस्तिष्क पर इसका बुरा प्रभाव पड़ सकता है। नींद में जब सांस लेने में रुकावट पैदा होती है तब खर्राटे आते हैं। नाक से सांस लेना पड़ता है और तेज आवाज निकलती है। गले का पिछला हिस्सा संकरा हो जाने की वजह से सांस लेने व छोड़ने में दिक्कत होती है। ऑक्सीजन संकरी जगहों से होकर गुजरता है जिससे उसके आसपास के टिश्यूज वाइब्रेट होने लगते हैं। वाइब्रेशन के साथ आने वाली यह आवाज को खर्राटे कहते हैं। खर्राटों के कई कारण हो सकते हैं। इन कारणों को यदि जान लें तो इलाज करना आसान हो जाएगा। पीठ के बल सोने से जीभ और तालू गले के नीचे की ओर चली जाती है जिससे सांस लेने और छोड़ने में रुकावट पैदा हो जाती है। नाक या मुंह में सूजन की वजह से भी खर्राटे आते हैं। किसी प्रकार की एलर्जी, इन्फेक्शन, धूम्रपान, अल्कोहल आदि सूजन की वजह से हो सकती है। वजन ज्यादा होने की वजह से या मोटापे की वजह से गले के आसपास फैट जमा हो जाता है जिससे सोते समय सांस की नली दाबकर संकरी हो जाती है। खाने में ज्यादा नमक की वजह से भी खर्राटे आ सकते हैं। जीभ का मोटा होना, नाक की हड्डी का टेढ़ा होना या बढ़ जाना, नाक के अंदर की मांस की बढ़ने से भी खर्राटों की समस्या हो सकती है। गर्दन छोटी होने पर या फिर सांस की नली संकरी होने पर भी खर्राटे आ सकते हैं। बच्चों को भी खर्राटे आते हैं जिसकी वजह टॉन्सिल, जुकाम, जीभ का मोटा होना या नाक की हड्डी का टेढ़ा होना हो सकता है। ये सारी वजह है जिससे हमें खर्राटे आते हैं। जो खर्राटे जीभ के मोटे होना, नाक की हड्डी टेढ़ी होना, नाक के अंदर मांस बढ़ जाने या फिर टॉन्सिल की वजह से आते हैं, उनके लिए सर्जरी ही एकमात्र इलाज है। लेकिन अगर समस्या बड़ी नहीं है फिर भी आपको खर्राटे आते हैं तो जीवन शैली में बदलाव करके काफी हद तक खर्राटों से छुटकारा पाया जा सकता है। अगर आपका वजन अधिक है तो उसे कम करें। वर्कआउट और योगा से भी यह परेशानी हल हो सकती है। गले की मांसपेशियों के लिए एक्सरसाइज करें। स्मोकिंग, धूम्रपान न करें। धूम्रपान की वजह से फेफड़ों तक ऑक्सीजन कम पहुंचता है। ऑक्सीजन ज्यादा लेने के लिए नाक व मुंह को और मेहनत करनी पड़ती है जिससे खर्राटे आते हैं। अल्कोहल और नींद की गोलियां न लें। ये पदार्थ गले की मांसपेशियों को रिलैक्स कर देते हैं जिससे सांस की नली संकीर्ण हो जाती है और सांस लेने में रुकावट पैदा होती है। हमेशा करवट लेकर सोएं। पीठ के बल सोने से सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। सोने का एक वक्त बनाएं। कोशिश करें कि रोजाना आप उसी टाइम पर सो जाएं। सोते वक्त शरीर को आराम दें। बेड पर समतल सोने के बजाय सर को थोड़ा ऊंचा करके सोएं। रात को हल्का भोजन करें। नाक बंद होने से या सर्दी जुकाम होने से भी खर्राटे आते हैं। डॉक्टर को दिखा के सर्दी जुकाम की दवाई आपको अवश्य लेनी चाहिए। मार्केट में आपको कई एंटी सूरिंग डिवाइस की मदद से खर्राटों को कम कर सकते हैं। इससे नाक के ऊपर चिपकाया जाता है। यह नथुनों को थोड़ा सा ऊपर उठाकर खोल देता है जिससे व्यक्ति मुंह की जगह नाक से आराम से सांस ले पाता है। एक तरह का मास्क होता है जो नाक व मुंह को कवर कर लेता है जिससे व्यक्ति सोते समय आराम से सांस ले पाता है।
MID को सोते समय मुंह में लगाया जाता है जिससे खर्राटों की आवाज नहीं आती। जीभ में वाइब्रेशन की वजह से होने वाले खर्राटों के यह डिवाइस कारगर होता है। यह जबड़े और जीभ को आगे की ओर रखता है ताकि गले के पीछे हिस्से में जगह बन जाए और जीभ को वाइब्रेट करने वाली सांस संकीर्ण होने से रोकता है। जो लोग खर्राटों को महज थकान से जोड़कर या छोटी समस्या समझकर उसे इग्नोर करते हैं, उन्हें सतर्क होने की जरूरत है। खर्राटों का आना कई रोगों की ओर इशारा करता है। नींद पूरी नहीं होती है, पूरे दिन व्यक्ति थका थका सा महसूस करता है। इसके अलावा नींद में कमी होने की वजह से हार्मोन संतुलन बिगड़ता है। अगर खर्राटों का इलाज न किया जाए तो यह स्पिल एपिया का कारण बन सकता है। खर्राटों की वजह से दिल का दौरा पड़ने का भी खतरा रहता है, क्योंकि खर्राटों की वजह से ब्लड सर्कुलेशन बाधित होता है। साथ ही ऑक्सीजन की कमी होने की वजह से दिल को ऑक्सीजन के लिए ज्यादा प्रेशर लगाना पड़ता है। खर्राटों की वजह से शरीर में ऑक्सीजन का स्तर घट जाने से ब्लड प्रेशर भी बढ़ सकता है और स्ट्रोक का खतरा भी बढ़ जाता है। खर्राटों की वजह से कई बार व्यक्ति सांस लेने के लिए मुंह खोलकर सोता है, इससे हवा बिना छीने सीधे फेफड़ों तक पहुंच जाती है, जिससे फेफड़ों में इंफेक्शन का खतरा बढ़ जाता है। खर्राटों से बचने के लिए आपको अपना मन शांत रखना होगा, भरपूर पानी आपको पीना होगा, आपको वजन कम करना होगा, करवट से आपको सोना होगा, धूम्रपान से आपको बचना होगा, नींद की गोलियों से भी आपको बचना होगा, अपना सोने का समय भी आपको निश्चित करना होगा, एक्सरसाइज करना होगा आपको, और साथ ही साथ आपको अपने खाने में नमक कम करना होगा। कुछ योगा करके भी आप खर्राटे से राहत पा सकते हैं। सुबह सुबह ओम का उच्चारण करें, सुखासन या पद्मासन में बैठ जाएं, दोनों हाथों को ज्ञान मुद्रा में रखें, गहरी सांस भरें और ओम का उच्चारण करें। सिंहासन करने से भी खर्राटों से राहत मिलेगी। दोनों पैरों को मोड़कर बैठ जाएं, अपने कूल्हों को पैरों पर रखकर आगे की तरफ झुकें, अपने दोनों हाथों को घुटनों पर रखें, सांस को आराम से अंदर से लें और सांस को बाहर छोड़ते समय अपनी जीभ को बाहर निकालकर मुंह में सिंह की तरह घुराने की आवाज निकालें। इससे गले की मांसपेशियों का व्यायाम होता है। पद्मासन या सुखासन में बैठ जाएं और आंखें बंद करके गहरी सांस लें और छोड़ें। इससे फेफड़ों व सांस नली तक की कसरत होती है। भ्रामरी आसन भी खर्राटे से आराम दिलाने में मदद करता है। भ्रामरी आसन के लिए सुखासन में बैठ जाएं, दोनों हाथों के अंगूठे से दोनों कानों को बंद करके अनामिका उंगली को माथे पर और मध्यमा तर्जनी को आंखों पर रखें। अपनी रीढ़ की हड्डी सीधी रखें, लंबी और गहरी सांस फेफड़ों में भर लें और कुछ देर के लिए सांस रोकें। इसके बाद भंवरे जैसी आवाज करते हुए सांस को बाहर छोड़ें, फिर कुछ देर के लिए सांस को बाहर ही रोकें। गले की मांसपेशियों को मजबूत बनाने के लिए हो सके तो कोई गाना प्ले करके गाने के साथ आप भी जोर जोर से गाएं, इससे गले की मांसपेशियों का आराम होता है। बांसुरी और माउथारगन जैसे यंत्र बजाना भी गले के लिए अच्छा रहता है। तो फ्रेंड्स, ये था खर्राटे के क्या कारण है और इसका उपचार आप लोग कैसे कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई ये हेल्थ इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ अपने कमेंट के द्वारा मुझे ज़रूर बताएं। मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स, अपने रिलेटिव के साथ मेरी वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।